दोस्तों, क्या आपको या आपके परिवार में किसी को घुटने में दर्द है? क्या आपको घुटने में लचक आती है? क्या घुटने से कट-कट की आवाज़ आती है? या घुटने में सूजन हो जाती है? अगर आपको किसी भी इन समस्याओं से जूझना पड़ रहा है, आपको या आपके परिवारजन को, तो आइए, मिलिए, संपर्क कीजिए। हम आपकी इस समस्या के समाधान के लिए उपलब्ध हैं नी केयर सुपर स्पेशलिटी नी क्लिनिक में और शेल्बे हॉस्पिटल जयपुर के अंदर। दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर अमित मीना है और मैं एक डेडिकेटेड सुपर स्पेशलिस्ट नी सर्जन हूं और मैं यहां पे आपकी हर समस्या के समाधान के लिए हमेशा तैयार रहूँगा। धन्यवाद।